मॉर्निंग गाइस, सभी को गुड मॉर्निंग। आज मैंने एक सुबह वीडियो देखा, मेरे एक फ्रेंड जो मुझे कमेंट भी करते हैं, लाइक भी करते हैं और उनसे कमेंट में बात होती है। तो वो कहते हैं कि कर्ज में ईमानदार में आप रहोगे तो आपका घर कर्ज में डूबा रहेगा। मैं इस बात को नहीं मानता मेरे भाई, मेरे दोस्त। बुरा मत मानना, क्योंकि आप तक अगर वीडियो जा रहा है तो आप भी बुरा मत मानिएगा। ईमानदारी ऐसा चीज़ होता है ना, आप चाहे सूखा रोटी भी खा लो ना, आपके घर में अगर नीमक नीमक हो ना और वो इंजन का तेल होगा वो भी देकर खा लोगे ना, तो आपको ये नहीं महसूस होगा कि मैं सूखा रोटी खाया हूँ। ये महसूस होगा कि आप कोई कर्ज में नहीं हो, क्योंकि कर्ज लेके और सुख से जीने वाला और दूसरों के धन पर, और मान लो कभी भी कर्ज ले रहे हैं आप, ज़्यादा कर्ज हो गया, आपके हिसाब से ज़्यादा कर्ज हो गया, तो ऐसा कर्ज लेना भी नहीं चाहिए, ऐसा ज़िंदगी जीना भी नहीं चाहिए। यार, आप अगर गरीब हो तो गरीबी सही, आप ईमानदार की ज़िंदगी जिए, क्योंकि ईमानदारी में जो एक मज़ा होता है ना, और एक जो इज्जत मिलती है ना, अपने आप में अगर अपने आप को गर्व महसूस करेंगे, जो गर्व आप महसूस करेंगे ना, आपके पास कितना भी अमीरी आ जाए क्यों ना, आप कितना भी अमीर आदमी आ जाए ना आपके पास, आपको कुछ घंटा फर्क नहीं पड़ेगा। आप कुछ भी उसे, अगर आपको अनफिट लगे उसका बात ना, तो आप कुछ भी बोल दे सकेंगे, क्योंकि आप ईमानदार हैं। तो ईमानदार व्यक्ति को कोई कभी भी गिरा नहीं सकता, क्योंकि ईमानदार आदमी के पीछे दुश्मन ज़्यादा होते हैं। ये बात बोलोगे तो मैं मानूंगा ज़रूर। ईमानदार आदमी का पीछे दुश्मन बहुत ज़्यादा होते हैं, क्योंकि आप कुछ भी कर लो, आप कहीं भी चल जाओ तो आपको देख के जलेंगे, ये करेंगे वो करेंगे, लेकिन उनको देख के आप अगर जलोगे ना तो आप सक्सेस नहीं हो पाओगे। तो इसीलिए ईमानदारी ईमानदारी मैटर करता है, आप कितने ईमानदार हो। आप अगर ईमानदार हो ना, तो आपके घर कभी भी सूखा रोटी भी खा लोगे ना, तो ईमानदारी को कभी भी नहीं छोड़ोगे। तो भाई, इसीलिए मैं, बुरा मत मानना मेरे को, मैंने कुछ वीडियो टिप्स पाया, इसलिए मैंने भी सोचा कुछ बना दूं, तो बना दिया भाई। तो कमेंट ज़रूर करना, कमेंट में बोलना बुरा लगा या अच्छा लगा मेरे बात को। थैंक यू।